और ट्रांसफ़र भी करना होगा, जगह एक भी नहीं है, एक भी जगह नहीं है। बच्चा छींक रहा है आपका, है ना? कब से छींक रहा है? जन्म के बाद से ही? नहीं, काल ठीक हुआ था, नहीं ना आज हुआ। ठीक है, अभी जन्म होने के बाद कुछ दिन जो छींकता है ना, ये बच्चा का नॉर्मल है, ठीक है, इससे कोई दिक्कत का नहीं है। ये क्योंकि पेट में रहता है ना, तो पानी में रहता है, जिसकी वजह से छींकता है। कुछ दिन में ठीक हो जाएगा। एक हम ड्रॉप दे रहे हैं, एक एक ड्रॉप, एक एक बूंद, मतलब दोनों नाक में डालिएगा, ये उतने ठीक हो जाएगा। बाकी इसको कोई दिक्कत नहीं है। दूध पी रहा है बच्चा?